सब्जी मंडी बिलैया जी की राधा कृष्ण मंदिर से बड़ी ही हर्षोल्लास के साथ निकाली गई भगवान जगन्नाथ जी की रथयात्रा जय जय जगन्नाथ के जयकारे लगाते हुए चांडक चौक पर स्थापित श्री जगन्नाथ मंदिर में रथयात्रा की समाप्ति हुई। रथयात्रा में भारी संख्या में जनसैलाब उमड़ा, जगह जगह प्रसाद वितरित किया गया। रथयात्रा पर भारी संख्या में पुलिस विभाग ने भी अपना भरपूर सहयोग दिया। रथ यात्रा पर सुंदर सुंदर झांकियों के साथ नृत्य करते हुए भगवान के स्वरूप धारण किए कलाकारों ने श्रद्धालुओं का मन मोह लिया। रिपोर्ट राकेश निषाद, जन जन।